بسم الله الرحمن الرحيم تصوف ایک علم ہے اس کی تشریحات بہت کی لوگوں نے کوئی کچھ کہتا ہے کوئی کچھ کہتا ہے اور قریب ترین لوگ ہیں جو تزکیہ نفس کہتے ہیں تصوف کی تعریف میں نے اپنے مرشد کریم حضور قندر بابا سے پوچھی تھی کہ جی کوئی کہتا ہے کہ ان کا کپڑا پہننے والوں کو صوفی کہتے ہیں کوئی یہ کہتا ہے کہ دنیا بیزاری کا نام تصوف ہے یعنی سب کچھ چھوڑ کے جنگل میں جا کے بیٹھ جاؤ تو اصل میں تصوف کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ آدمی اور انسان کا فرق واضح ہو جائے ہم سب آدمی ہیں آدمی ہیں لیکن ہماری فضیلت آدم کی حیثیت سے نہیں ہے اصل میں تصوف کا مطلب یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالی نے جو کچھ سکھایا وہ علم الاسماء ہے علم الاسماء سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالی کا ہر اسم اللہ کی تعریف ہے ہر اسم اللہ تعالی کی قدرت کاملہ کا مظاہرہ ہے یعنی ہر شے میں آپ کو اللہ تعالی کی حکمت نظر آئے گی وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا یعنی ہم نے ترجمہ اس کا ہی کہتے ہیں کہ ہم نے ہر چیز کے نام سکھا دیے نام سے مراد صفت یعنی اللہ تعالی نے اپنی صفت وحدت سے آدمی کو علم سکھایا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا کہ ہم نے آدم کو اپنی صفات سے جو مخلوق میں کام کر رہی ہیں یہ جن صفات کی بنیاد پر مخلوق کو شرف حاصل ہوا ہے دوسری مخلوقات میں وہ سکھا دی تو وہ اللہ تعالیٰ نے وہ علم سکھا دیا ہمیں جو اللہ تعالیٰ کی اپنی صفات ہیں وہ علامہ اور ہم نے سکھا دیا آدم کو وہ علامہ آدم کو سکھا دیا اسما علامہ آدم الاسما یعنی اللہ تعالی کی صفات سے متعلق جو علوم اللہ تعالی نے پسند فرمائے وہ آدم کو سکھا دیے سکھا دیے گا مطلب اللہ تعالی نے فرمایا کہ اللہ قادر مطلق ہے قادر مطلق کا مطلب یہ کہ ایسی ہستی جس کو اختیارات ہوں کہ وہ جو چاہے جب چاہے جس طرح چاہے اس کو تخلیق کر کہ اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام کی صلاحیت کے مطابق جتنی ان کی سکت اور صلاحیت ہے اس کے مطابق اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کرایا اپنا تعارف سے مراد یہ کہ اللہ تعالیٰ کی جو اپنی صفات ہیں اللہ تعالیٰ کے اپنے جو ارادے کی تکمیل ہے اللہ تعالیٰ جو کچھ کر سکتے ہیں ان اللہ علیٰ کل شیء قدیر جو کچھ کر سکتے ہیں وہ آدم کو جتنا ضروری تھا سکھا دیا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ تو فرشتوں نے اعتراض کیا کہ صاحب عبادت تو ہم کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم بردار ہیں اب یہ تو بندہ جو ہے یہ فساد کرے گا خون خرابہ کرے گا یہ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے پہلی بات تو یہ ہے کہ آدم کو جو اللہ تعالیٰ نے علوم سکھائے ہیں وہ
अल्लाह ताला के वो उलूम है जो अल्लाह ताला ने आदम को सिखाना पसंद फरमाए। अब कितने उलूम है अल्लाह के, वो तो अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि मेरी बातें लिखने के लिए तुम्हारे सात समंदर रोशनाई बन जाए और जमीन के ऊपर जितने भी दरख्त हैं सब कदम बन जाए, सब खत्म हो जाएंगे, लेकिन अल्लाह की सिफात का शुमार करना फिर भी मुमकिन नहीं है। तो अब उसमें से जितना अल्लाह ने चाहा आदम अलैहिस्सलाम को सिखा दिया, और आदम अलैहिस्सलाम को उलूम सिखाने के बाद फिर अर्द खलीफा यानी मखलूक को जो भी पेश आ सकता है दुनिया में उसके नाम से मुराद ये उनकी सिफात बयान कर दी, और ये भी बयान कर दिया कि अल्लाह ताला ने जितनी भी मखलूकात बनाई उसमें फल भी हैं, नबातात भी हैं, जमादात भी हैं, हैवानात भी हैं, सब हैं, वो सब उसी इल्म के दायरे में पैदा होते हैं, उसी इल्म के दायरे में जिंदा होते हैं, फिर उसी इल्म के दायरे में हिसाब किताब होता है, और उसी इल्म के दायरे में जन्नत और दोजख की जो इत्तला है, खबर है, वो मौजूद है। अल्लाह ताला ने अल्लमा आदम अल अस्मा कुल्ला के हमने आदम को इल्मुल अस्मा, अस्मा माने सिफात, इसम नहीं सिफत, आपका इसम क्या है, मतलब ये कि आप, अब तो ये नाम में बोला जाता है कि मेरा नाम ये है, लेकिन उसकी अस्मा की मुराद जो है सिफत है, सिफत। तो अल्लाह ताला ने उन सिफात का मुजाहरा फरमा दिया जो मखलूक के लिए जरूरी है, और जो अल्लाह ताला के लिए मखसूस है वो अल्लाह ताला ने अपने लिए महफूज कर लिए। दूसरी बात ये है कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया में दो निजाम कायम किए हैं, एक निजाम इस्लाह अहवाल है, अखलाक हसना है, नेकी बदी है, शिर्क से बचना है, बुराइयों का मुकाबला करना है, अच्छाई को अख्तियार करना है, और पैगंबरान किराम अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर अमल करना है। इससे क्या होगा, एक मुआशरा सामने आया जो हैवान से आदमी हैवान को अलग करती है। जब ये इल्म आप सीखेंगे और तवज्जो देंगे तो हमें मुवाजना करना पड़ेगा मखलूक का और आदमी का, आदमी मखलूक, और वो मखलूक जिसको इंसान अल्लाह ने कहा है उसका, कि वो इंसान क्या तखलीक है और ये मखलूक क्या तखलीक है। इंसान भी मखलूक है लेकिन एक मखसूस मखलूक, उसमें फरिश्ते भी हैं, जिन्नात भी हैं, और साढ़े ग्यारह हजार, ग्यारह हजार नौ है। साढ़े ग्यारह हजार नौ का मतलब ये कि मछली की अगर 200 किस्में हैं तो मछली एक नौ शुमार होगी। अगर आम कोई लग रहा है, कोई क्या कहते हैं मीठा है, जितने भी आम है 200 से ज्यादा इसकी किस्में बयान की जाती, वो सब एक ही यूनिट होगा। अब उसकी सिफात, कोई खट्टा होगा, कोई मीठा होगा, कोई रसीला होगा,
किसी में फायदा होगा, किसी में क्या कहते हैं फायदा नहीं होगा, नुकसान होगा, कुछ जहर होगा, कोई तिरयाक होगा। ये सारे जो नाम है ये अल्लाह ताला ने दरअसल उन तमाम मखलूकात के अंदर उन सिफात का बयान किया है जो अल्लाह ताला ने मखलूक में सिफात रखी है, जिसको वो बगैर सीखे भी सीखता है और सीखने से भी सीखता है। अब मसलन बच्चा मादरी जुबान सीखता है, उसमें क्या बच्चा कोई कैदी की तरह तो नहीं सीखता, किताब की तरह तो नहीं सीखता। कोई पश्तो माँ बाप बोलते हैं, बच्चा पश्तो बोलता है, उर्दू बोलते है, यानी जो भी जुबान बोलता है कोई। तो अल्लामा आदम अल अस्मा कुल्लहा कि हमने आदम अलैहिस्सलाम को अपनी उन सिफात का इल्म अता फरमाया जो हमने सिखाया बस। लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि नाउज़ुबिल्लाह नाउज़ुबिल्लाह हम कहें जी तो आदमी में अल्लाह की सिफात है। एक इल्म ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि पूरी मखलूक में उसमें हशरातुल अर्ज भी है, परिंदे भी हैं, चौपाए भी हैं, आदमी भी इसमें शामिल है। उस पूरी मखलूक में एक मखलूक आदम में और उनमें क्या खसूसियात है, भूख प्यास, सोना जागना, बच्चों की पैदाइश, माँ बाप बनना, गर्मी सर्दी, अच्छा बुरा, गुस्सा, रहमत, आराम बे आरामी, रंजो गम सुकून, ये सारी जो चीजें हैं तो इसका मतलब है हर अमल, हर अमल दो रुखों पर कायम है। दो रुख क्या है? एक रुख वो है जिसको पैगम्बरान किराम अलैहिम सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये अल्लाह का पसंदीदा अमल है और खुद उस पर अमल करके दिखाया। और एक अमल ये है जिसके बारे में पैगम्बरों ने अल्लाह का हुक्म सुनाया, मना फरमाया और खुद उसको कभी नहीं किया, यानी नमूना बन गए अल्लाह मेरे पैगंबरों को भेजा। इसका नाम जिंदगी का एक प्रोग्राम है जिसका उर्फ़े आम में नाम रखा गया शरीयत। शरीयत से मुराद ये है कि पैगंबरान किराम अलैहिस्सलाम की तालीमात के मुताबिक और कुरान करीम की हिदायत के मुताबिक मैं यामल मिसकाला जरूरतिन खैर यरा वो मैं यामल मिसकाला जरूरतिन शर यरा। अल्लाह ताला ने दो रुख जाहिर फरमाए, एक खैर खैर कसीर और एक गुना बगावत सरकशी नाफरमानी। तो ये शरीयत मुताहरा में इन दो चीजों को बताया गया। अब आपको उसका इख्तियार लिया गया है कि अल्लाह के कानून के मुताबिक इन चीजों को इस्तेमाल करो, अल्लाह के कानून के मुताबिक जिंदगी अपनी जिंदगी का अगला अमल बनाओ, और या शैतान की ख्वाहिश के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारो। मसलन एक आदमी रोटी मांग के खाता है, कोई हर्ज नहीं, लेकिन वही आदमी चोरी करके रोटी खाता। अब दरअसल ने रोटी ही खाई और उसी घर में चोरी की जिस घर में मांगने से रोटी मिल सकती थी, ये अमल अल्लाह ताला को नापसंद हुआ। कि जब चोरी चोरी यानी हक तल्फी हुकूक उल इबाद का इस्तेमाल
अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, वो काबिले सजा जुर्म है। और वही चीज आप खुशनुदी से हासिल कर ले दूसरे आदमी की, बिल्कुल ठीक है, कोई हर्ज नहीं। अभी गुनाह और सवाब जब हम अमल करते हैं, दोनों अमल अगर गुनाह और सवाब के उसूलों पर उसकी पैमाइश की जाए, उसको परखा जाए, एक ही अमल है। लेकिन अगर आपने रोटी मेहनत से, मजदूरी से, गंदुम लेके आड़िया आटा लेके पकाई और खाई, ऐन नेकी, ऐन जिंदगी, ऐन राहत, ऐन जन्नत का रास्ता, वही रोटी आपने चोरी करके खा ली, अब सजा है। कोई भी अपना मुआसबा कर ले, बचपन से जवानी में बुढ़ापे में जो भी कुछ हमने किया तो उसमें दो ही अमल है, या तो उसमें अल्लाह की खुशनुदी है या उसमें कुछ शैतान की खुशनुदी है। तो हर आदमी अपना तजिया करे कि मैंने जिंदगी में कितने अमाल वो किए जो खुशनुदी के, और कितने अमाल वो किए जो खुशनुदी के नहीं है, जबकि दोनों अमाल एक ही है। इसी सूरत से जो भी है, एक आदमी पर आपने गुस्सा किया, अल्लाह गुस्से को नापसंद करते हैं। तो अब गुस्सा आपने किया लेकिन अल्लाह की नापसंदीदगी इसमें शामिल हुई, वही गुस्सा या तो आप पी जाए, बल काज़िबीन अल-ग़ैज़ा वल-आफ़ीन अन-नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। अगर गुस्सा आप पी गए, पानी पी लिया, कुछ कर लिया, तो ये अल्लाह ताला के लिए वल-आफ़ीन अन-नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, ऐसे एहसान करने वाले बंदों से मैं मोहब्बत करता हूँ। तो इसका दूसरा रुख क्या होगा, यानी आदमी अल्लाह की मोहब्बत से महरूम होता। तो अब दो बातें हुई, एक मैंने गुस्सा किया, एक दो भाई अल्लाह की मोहब्बत से महरूम हुए। दूसरे ये कि अपने जमीन ने खुद मलामत की। तीसरे ये कि वो आदमी खामखा नाराज हो गया, वो चुप होने से भी बात हो सकती थी। तो अब दो निजाम मैं बयान कर रहा हूं। एक निजाम, इस निजाम को शरीयत मुताहरा कहते हैं, जो पैगम्बरान किराम अलैहिम सलात व सलाम की मार्फत अल्लाह ताला ने इस दुनिया में पैगम्बरों को भेजा। 1,24,000 बताई जाती है रिवायत, इतने पैगम्बर है, सबकी तालीमात अगर आप पढ़े किताबों में तो एक ही है। किसी पैगंबर के शरीयत में ये नहीं होगा कि झूठ बोलना कोई अच्छी बात है, नहीं की। किसी पैगंबर ने कभी ये नहीं कहा कि मिलावट कोई अच्छी चीज है। किसी पैगंबर की तालीमात की मुमकिन ही नहीं है कि वो तालीमात ये है कि अपने बुजुर्गों का एहतराम ना करो। कुरान करीम को पढ़ा जाएगा तो ये पता चल जाएगा कि भाई ये काम जो है अल्लाह को नापसंद है और ये काम जो है अल्लाह को नापसंद है। जाहिर है जो काम नापसंद है उसकी सजा भी मुकर्रर है, और जो काम पसंदीदा है उसके लिए इनामात भी मुकर्रर है। जन्नत दोज़ख दो रुख है, ये एक इल्म है। दूसरा इल्म जो है वो अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जो सिखाया इल्मे शरीयत के साथ, वो ये है कि अल्लाह ताला ने एडमिनिस्ट्रेशन जो कायनात में कायम किया है उसका इल्म सिखाया। शरीयत मुताहरा, मगर अमल नहीं होगा अल्लाह ताला के लिए नापसंदीदा है। शरीयत मुताहरे पर अमल
हो जाएगा अल्लाह के लिए पसंदीदा। बुनियादी मकसद यह है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस इल्म का प्रचार किया उस इल्म के बारे में तमाम बड़ों ने, बुजुर्गों ने, फकीरों ने, अम्बिया अलैहिस्सलाम ने और खुद अल्लाह ताला भी ये चाहते कि इंसान के अंदर अच्छाई और बुराई की तमीज होनी चाहिए, जबकि काम अच्छाई से भी हुई होगा बुराई से भी हुई होगा। अब जो आप इल्म पढ़ रहे हैं, इस इल्म में असल तो वही है कि जिंदगी कैसे गुजारी जाए जिससे आप जानवरों से अलग हो। जब तक जानवरों से आप अलग नहीं होंगे, खाना पिशाब हो तो जानवर भी सब करते हैं, बच्चे भी सबके होते हैं, उस वक्त तक इंसानी दायरे में कदम नहीं रखे। तो मतलब आपको शरीयत मुतहरा जो है वो अल्लाह के कलाम के मुताबिक उस पर अमल करना चाहिए और कोशिश ये करनी चाहिए कि हमारी तो जो कुछ हुआ हुआ हमारे बच्चों की तरबियत अच्छी हो। हमारे बच्चे जब वहां पहचाने जाए हशर में तो हमारा भी नाम हो, फला माँ का बेटा, फला माँ का बेटा, फला माँ का बेटा। उसमें सब में जिंदगी और सीरत का बयान, और ये इसलिए बयान हो रहा है कि हम हुजूर के उम्मती हैं, हम ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें कि हम भी उस पर अमल करें ताकि हमारे बच्चे भी उस पर अमल करेंगे। अल्लाह ताला खुश रखे सबको भी।